जंगल में एक सुनहरी चिड़िया रहती थी। सुनहरी चिड़िया की एक अनोखी शक्ति थी। वह जिस चीज को छूती वह सुनहरा हो जाता। एक शिकारी जंगल में आया। उसने सुनहरी चिड़िया को पिंजरे में कैद कर लिया। चिड़िया चालाक और बहुत शांत थी। उसने शिकारी से कहा, मुझ में जो शक्ति है वह केवल जब मैं आजाद रहूं तभी प्रयोग कर सकती हूं, और जब मैं बंद हो जाऊं तो मेरी शक्ति व्यर्थ है। शिकारी ने चिड़िया को बाहर निकल दिया। इस प्रकार चिड़िया अपने सूझबूझ से आजाद हो गई।